नमस्कार, जय हिंद साथियों। मैं नरेंद्र परेवा यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके और आप वीडियो का अच्छी तरह से लाभ ले सकें। चलो वीडियो की शुरुआत करें और वीडियो का अंत तक बने रहें। देखो साथियों, जो सूचना सहायक भर्ती के लिए जो टाइपिंग टेस्ट कैसे होता है, इसके क्या नियम है, इसकी संपूर्ण जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, इसलिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। देखो, सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के लिए जो 3 चरण है। जो पहला चरण है वो लिखित परीक्षा को जो आपकी हो चुकी है, और जो सेकंड चरण है उसके अंतर्गत टाइपिंग टेस्ट है जो अभी आपकी बाकी है। जबकि जो तीसरा चरण है उसमें जो डॉक्यूमेंट्स है वो वेरिफिकेशन के लिए। देखो, जो टाइपिंग टेस्ट के बाद जो होगा उसके बाद अंतिम जो फाइल रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद आपको जो ज्वाइनिंग दी जाएगी, इसके बाद आप अपने पद पर कार्य करेंगे। विद्यार्थियों, मैं आप लोगों को बता दूं कि जो टाइपिंग टेस्ट हिंदी व अंग्रेजी दोनों के माध्यम से होगा, यानी कि हिंदी में भी होगा जबकि अंग्रेजी में, इन दोनों में आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो होगा। इसके लिए आपको 15-15 मिनट का समय दिया जाएगा। साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें किसी प्रकार के अंक नहीं दिए जाएंगे। आपको जो टाइपिंग टेस्ट पास करना है और आपको कि जो फाइनल लिस्ट है वो बनेगी, जो लिखित परीक्षा हुई है उसी के आधार पर बनेगी, और उसी के आधार पर आपकी जो फाइनल कट ऑफ है वो जारी रहेगी। साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि जिन विद्यार्थियों ने लिखित परीक्षा पास की है, लिखित परीक्षा के जिन विद्यार्थियों ने जो लिखित परीक्षा वो पास की है, उनके 3 गुना विद्यार्थियों को टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। देखो, मैं आप लोगों को बता दूं कि जो सूचना सहायक भर्ती है उसका जो रिजल्ट है वो अब लगभग जल्द ही जारी कर दिया जाएगा, और आपके पास अब जो ज़्यादा समय नहीं है टाइपिंग के लिए, इसलिए जो अपनी जो टाइपिंग की जो तैयारी है वो सुचारू रूप से तैयारी बनाए रखें। देखो, मैं आप लोगों को एक बात और बता देता हूँ कि जो हिंदी है इसमें जो टाइपिंग करना बहुत कठिन है, टेढ़ी बात है। इसके लिए आपको 15 मिनट का समय दिया जाएगा। पर मिनट में 20 वर्ड हिंदी के टाइपिंग करने होंगे। ऐसे ही अंग्रेजी के भी 15 मिनट का समय दिया जाएगा, और पर मिनट में 20 शब्द करने होंगे। इसके साथ ही मैं आप लोगों को एक बात और बता देना चाहता हूँ कि जो ये आपको जो टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा उसमें जो टाइपिंग है वो दोनों में, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में आपको जो टाइपिंग टेस्ट है वो पास करना होगा। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक बात और बता देना चाहता हूँ, जो रिजल्ट है आपका वो लगभग अब 15 मार्च के आसपास है, वो रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसलिए आप अपनी जो विद्यार्थी हैं वो अपनी जो टाइपिंग टेस्ट की तैयारी में जुट जाएं, क्योंकि अब आपके पास जो समय है बहुत कम बचा है। इसलिए अपनी जो टाइपिंग की जो तैयारी है वो सुचारू रूप से बनाए रखें। जय हिंद।